अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब बेखौफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज हम मौजूद हैं इल्ताफ़ भाई के पास। उनके आज आपको जानवर दिखाएंगे। उनके पास बच्चे हैं माशाल्लाह, कुछ पट्ठे हैं, कुछ ब्रीडर क्वालिटी के बच्चे हैं। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब के चैनल वाजिद अली गॉट फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारा फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉट फार्म, उसे भी फॉलो करें। और एक ग्रुप भी बनाया हुआ है वाजिद अली गॉट फार्म के नाम से, एक बकरी फार्म साहिवाल के नाम से ग्रुप है, उसे भी ज्वाइन करें। अच्छे अच्छे खूबसूरत जानवरों की वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए जी वीडियो करते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम इल्ताफ़ भाई, क्या हाल चाल है भाई? तबीयत से ठीक है? काम शाम ठीक चल रहा है? तो माशाल्लाह आज आपके पास कितने जानवर हैं टोटल? तकरीबन है 19-20 जानवर। 19-20 हैं, ठीक है। 19-20 है, काफ़ी ज़्यादा है। आपने जोड़ा जोड़ा करके ना हमें दिखाना है। उनमें नर मादी हो या नर हो, जो भी है ना, जोड़ा जोड़ा करके अच्छी अच्छी क्वालिटी वाले हमें आप दिखाएं। उनका रेट भी हमें आप बताना है। अगर कोई आपसे पुट्ठे के हिसाब से उठाए लास्ट में, वो भी आपने हमें बताना है। पहले जोड़ी, हाँ पहले जोड़ी का रेट लेंगे, उसके बाद जो है ना पुट्ठे के हिसाब से जो भी है ना, आपसे कोई 5 दाने ले, कोई 10 ले, कोई 8 ले, कोई 7 ले, तो पुट्ठे के हिसाब से भी आपने बताना है। मैं बता देता हूँ, ठीक है। मुझे छोटे 10,000 है ना, छोटे जी वो कट्ठी लाड़ दे पर रेट 10,000। हाँ पहले जोड़े का लेंगे, फिर लास्ट में जो बड़े हैं उनका अलग से रेट बताएंगे पुट्ठे के हिसाब से। जोड़े का अलग और पुट्ठे से अलग। ठीक है। सबसे पहले जोड़ी कौन सी वाली दिखा रहे हैं हमें आप? जोड़ी ये आपको दिखाते हैं। हाँ बड़े पहले दिखाएं, बाद में छोटे दिखाएं। जोड़ी नार मादी आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह, ये दोनों बहन भाई हैं क्या? जी इल्ताफ़ भाई, ये जोड़ी है, ये बहन भाई है क्या या क्या सीन? अलग अलग लिए हुए? तकरीबन 3.5 माह का है। ठीक हो गया। क्वालिटी देख लें, आपके सामने है। 3.5 महीने का बच्चा है। और ये पट जो है ये तकरीबन 6 से 7 माह की है। 6 से 7 महीने की। यार कलर प्रिंट इस तरह सेम है जैसे दोनों बहन भाई हैं। नहीं 6-7 माह की है वो। नहीं वो बड़ी है, वो वाकई बड़ी है, लेकिन अल्लाह ताला ने क्या निज़ाम बनाया कि दोनों जो है ना सेम एक ही क्वालिटी में है। बाकी क्वालिटी देख ला, अच्छी चीज़ है माशाल्लाह। ये 6 महीने की है पट, और ये 3.5 माह का, 3.5 महीने का माशाल्लाह। आउट क्लास की चीज़ है जी माशाल्लाह। ये आप चेक कर सकते हैं, खूबसूरत चीज़। और ये मादी है। इल्ताफ़ भाई जोड़े का क्या मांग रहे हैं? रेट बताना है या जो ला लेना है? रेट भी बताएं और जो लेने हैं वो भी बताएं। पहले नंबर से मैं रेट ज्यादा नहीं करता हूँ। ठीक है, मैं जो लेना ना मैं रेट करता। रेट जितना ज्यादा मर्जी कर लें, लेकिन जानवर जितना होगा उस हिसाब से सेल होना है। अच्छा रेट ना 85,000 जोड़ी, फाइनल 75,000। 75,000 की जोड़ी देंगे। उसमें कोई गुंजाइश होगी कि नहीं? 1,500 के ज्यादा नहीं होगी। सबसे पहले आप अपना नंबर भी एक दफा शेयर कर दें। 0312 40 58 010। व्हाट्सएप भी इसी पर है, कॉल भी। बाकी मेरा अपना ही चैनल अल्ताफ गोट फार्म जी, यूट्यूब चैनल। अच्छा माशाल्लाह, इंशाल्लाह मजा आएगा। ठीक हो गया जी। अल्ताफ गोट फार्म के नाम से उन्होंने अपना चैनल भी बनाया हुआ है। तो बच्चा दिखा दे। तो बच्चे ये पकड़ने नहीं देते ना, बड़े यानी कि लाडले से हैं माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है। ये चीज़ आपके सामने, फेस इसका चेक करें। और ये मोटे पाँव है जी, ठीक हो गया। नो डाउट भाई, अल्ताफ चीज़ अच्छी है आपकी, क्वालिटी वाला है माशाल्लाह। और काफ़ी आपने माशाल्लाह खुराक भी अच्छी दे रहे हैं, वो मालूम हो रहा है जानवर के हिसाब से ना। वो बता रहा है कि मैं सही खुराक में हूँ माशाल्लाह। ये जी चीज़ चेक करें, ज़बरदस्त चीज़ है। मादी इसकी लेकर आए, इसके साथ वाली जी। और ये जी इसकी मादी है माशाल्लाह, आउट क्लास की चीज़ है। 75,000 है, उसमें भी गुंजाइश थोड़ी बहुत 1,000-2,000 की हो जाएगी। चीज़ें आपके सामने हैं, बाकी रेट आपको लेकर दिया। इल्ताफ़ भाई से आप रब्ता करें। ये कौन चीज़ है जी? तकरीबन 7 महीने उम्र 10 दिन, 8 महीने 10, बिला वजह ज्यादा उम्र 10 दिन। ठीक है, वजह तो भाई 2-4 हज़ार बाद मिल जाएगा। बिल्कुल, जितनी उम्र है उन्हीं दसनी चाहिए। ठीक हो गया ना, ठीक हो गया। अगली जोड़ी आप पकड़ के लेकर आए, मैं इनको कर रहा हूँ जी कवर। ये चेक कर ले माशाल्लाह जी, जोड़ी आपको 75,000 की मिल जाएगी। उसमें गुंजाइश हो जाएगी, रब्ता आप करेंगे ना तो उसमें भी थोड़ी बहुत गुंजाइश हो जाएगी। नंबर 1 पर आपको ये जोड़ी दिखाइए जी इल्ताफ़ भाई। जी माशाल्लाह, ये देख सकते हैं दोनों नर है। हाँ दोनों नर है, दोनों नर है। अच्छा जी, ये जो ब्लैक वाला है जी इसकी डिटेल बताएं। ये तकरीबन अभी 4 माह का है। अभी 4 महीने का। ये देख सकते हैं, अभी 4 माह का बच्चा है। इसकी झलर देख सकते हैं। ठीक। और इसके पाँव देखो, जोड़ भी माशाल्लाह बहुत जबरदस्त है। ये शेर चेक कर सकते हैं, बिल्कुल छोटी छोटी सींगी। सींग तो माशाल्लाह ये देखें ना, अभी चिपटे हुए हैं, साथ ही लगे हुए हैं। ये इसका तकरीबन वजूद देख लो। अच्छा हेल्दी जानवर है, हेल्दी जानवर है माशाल्लाह। और ये जो आपने दिखाया है ये 6 माह का है। ये 6 माह का है। हाँ जी। अच्छा इस जोड़ी का क्या मांग रहे हैं? दोनों नर जो हैं, जो
ब्लैक वाला है जी ये फाइनली 45,000 का मिल सी, कम नहीं मिलेगा। 45,000 के कम नहीं है फाइनली। और लाल वाला जो वो 40,000 का मिलेगा, यानी कि 95,000 की जोड़ी। नहीं 85 हो गया, 85 सॉरी 85,000। 85,000 उसमें थोड़ी बहुत कोई गुंजाइश है या नहीं? 1000 दो की हो सकती है, इस दिन 60,000 बच्चे का मांग लेंगे जिसमें नागरा खड़ा है। ठीक हो गया, लेकिन यानी कि 1000-2000 की कमी इतनी कमी है, ज्यादा ठीक नहीं। हो गया जी। ये जी सेकंड जोड़ी आपको दिखा रहे हैं ब्लैक में और नागरे अपना नागरे में। ठीक हो गया जी, चेक कर लें, आपके सामने है, चीज़ें अच्छी हैं माशाल्लाह, नो डाउट। और नंबर भी एक दफ़ा दोबारा बताएं। 0312 40 58 010। ठीक हो गया जी, ये जोड़ी आपको दिखाई। अगली जोड़ी लेकर आए, छोड़ दें इनको, जाने दें, अगली जोड़ी लेकर आए। ये भी चेक कर लें माशाल्लाह, दोनों नर है, ज़बरदस्त क्वालिटी में है, खूबसूरत चीज़ है। ये एक जी प्यार है, शेरे में जो है नर है और ब्लैक वाली मादी, ऐसे है ना जी जी। शेरे वाला जो है इसकी एज क्या है? वो तकरीबन 7 माह का है, नर जो 7 महीने का और मादी ये 2 दांत है जी। ये 2 दांत में हाँ है। जी। अच्छा, इसका रेट क्या कर रहे हैं जोड़ी का? ये जोड़ी जी शेरा अगर कल को बकरा लवे तो मिल जाती तकरीबन 40,000 का। ठीक हो, अगर पाठ को लवे तो पाठ मिल जाती फाइनल 25,000 दी। पट 25,000 की फाइनल, और ये जो है ये आपको मिल जाएगा 40,000 का। हाँ जी। ठीक हो गया जी, ये 2 पेयर हैं जी नर मादी का, खूबसूरत चीज़ें हैं। ये भी माशाल्लाह शेरा प्रिंट में है और ये ब्लैक में है। ठीक हो गया, बाकी आप रब्ता करें अल्ताफ़ भाई से, जो भी होगा वो आप उनसे डील कर सकते हैं जी। अल्ताफ़ भाई जी, ये जो आपने पकड़े हुए हैं दोनों नर हैं? हाँ, अभी माशाल्लाह क्यूट शुरू हो गया। अच्छा, क्यूट बच्चे हैं जी। अच्छा, ये कितनी एज है इनकी? तकरीबन 1.5 से 2 माह है। 1.5 से 2 फुल महीने चारा खाने वाले, फुल चारा भी खा रहे हैं। अभी दूध आप नहीं पिला रहे? हाँ हम तो नहीं पिला, लेकिन पिलाए तो बेहतर है। पिला सकते हैं, वो तो पिला सकते हैं, जब चाहे आप जितना मर्जी पिला रहे हैं। अल्ताफ़ भाई जोड़ी का क्या मांग रहे हैं? ये जोड़ी आपको फाइनल 37,000 रुपए। 37,000 में। इसमें गुंजाइश कोई थोड़ी बहुत? गुंजाइश 500,000 की हो सकती है, बाकी क्वालिटी देख सकते हैं। चीज अच्छी, चीज अच्छी, जोड़ इसके चेक करेंगे और इसके भी आप जोड़ चेक कर रहे हैं। रेट 45,000 लेकिन फाइनल 37,000 की फाइनल, 37,000 की, 1,000-2,000 की कमी बेची जाने दे। हाँ, 500,000 की कमी ज्यादा। ठीक हो गया जी, ये जोड़ी आपको दिखाई है। ठीक हो गया, ये बच्चे चेक करो, ये भी दोनों नर हैं। ये दोनों नर हैं। इनकी एज सेम है या कोई डिफरेंस है? सेम एज है। इस जोड़ी का क्या मांग रहे हैं? जोड़ी का 42,000 रुपये। 42,000 फाइनल। वो 500,000 के बाद घटा हो जाए 40,000 की तकरीबन हो जाएगी, 40,000 की हो जाएगी तकरीबन। हाँ, इतने तक हो जाएगी। 40,000 की जोड़ी हो जाएगी। ये चेक कर लें जी, एक ये और एक ये है। ठीक हो गया जी, क्वालिटी आप देख सकते हो। 1.5 से 2 महीने या 2 महीने या 10 दिन ऊपर, 2 से ऊपर नहीं है। गलत मैं 4 महीने 10 दिन बिला वजह नहीं, गलत बात है, जो बात है वो ही होनी चाहिए। ठीक हो गया जी, ये जोड़ी आपको 40,000 तक मिल जाएगी। हाँ, 40,000 के। बाकी क्वालिटी आप देख सकते हैं, जोड़ वगैरह आप चेक कर सकते हैं, कलर प्रिंट, वाइट आइज में है, कानों की लेंथ वगैरह सारा कुछ आपके सामने है, फुल एक्टिव है। बाकी नो डाउट चीज़ें अच्छी हैं, रेट आपको लेकर दे रहे हैं, बाकी पुट्ठे के हिसाब से भी पूछते हैं। अगली जोड़ी लेकर आए अल्ताफ़ भाई जी। अल्ताफ़ भाई ये नर मादी है? हाँ, ये नर है और ये मादी है। इनकी एज क्या है? तकरीबन 2 माह, इसकी भी 2 महीने फुल चारा खाने वाले। और इसकी पट की पाठ भी तकरीबन 1.5 से 2 माह। 1.5 से 2 महीने। जोड़ी का क्या मांग रहे हैं? जोड़ी फाइनल 36,000 की मिलेगी। 36,000 की जोड़ी, गुंजाइश नहीं, फुल एंड फाइनल। 35,000 की जोड़ी है। ये नर चेक कर लो कैसा नर रहेगा। ये जी चेक करें माशाल्लाह, जोड़ वगैरह इसके देखें, ठीक है, कलर प्रिंट है और ये मादी, ये जोड़ी आपको दे रहे हैं। नीचे बैठ जाए आप, एक दफ़ा नंबर अपना बताएं दोबारा। नंबर 0312 40 58 010। बाकी और भी बच्चे खूबसूरत खड़े। ले आओ जी। अल्ताफ़ भाई जी भाई, ये भी दोनों नर हैं? ये भी दोनों नर हैं। ठीक है, ब्लैक में मुकम्मल नागरे में तकरीबन 2 महीने एज है इनकी। ये इसकी 2 महीने 2.25 महीने है। 2.25 महीने में इसमें आ गया। ठीक है, अच्छा इस जोड़ी का क्या मांग रहे हैं? ये जोड़ी 42,000 की। गुंजाइश कितनी है? 1000 की 2,000 40,000 की जोड़ी। एक और बात है जी शहजाद भाई, क्वालिटी भी देखो, क्वालिटी कैसी है। चीजें मैं आपको नहीं बोल रहा, चीजें माशाल्लाह नो डाउट चीजें अच्छी हैं। ठीक है, रेट भी बिल्कुल मुनासिब है। ये जी चेक कर को पैसे भरे थे, कल उन्होंने खेल नाल पैसे। ठीक हो गया जी, माशाल्लाह चीजें अच्छी हैं। वो आपको दिखा देते हैं। ले आए भाई, ये दोनों मादी हैं? ये दोनों मादी हैं। ठीक हो गया, इनकी एज क्या है? 4 महीने। ये 4 महीने कन्फर्म है। अच्छा इस जोड़ी का क्या मांग रहे हैं? ये जोड़ी 42,000। 42,000 की जोड़ी, प्यार मोहब्बत 40,000 में। 40,000 में जोड़ी 4 महीने की दे रहे हैं। चेक कर लेना, नकोड़ा चेक करो, सिंगी चेक करो, बिल्कुल छोटी-छोटी चिकटी, वाइट आईज में। बाकी फेस वगैरह, जोड़ वगैरह हर चीज़, कलर प्रिंट आपके सामने है। ये चेक कर लें, जाने दें। ये जी चेक कर लें, 40,000 की ये भी जोड़ी आपको मिल जाएगी।
ठीक हो गया। बाकी लास्ट में इकट्ठों का भी रेट लेंगे इंशाल्लाह। हाँ, ये एक मादी खड़ी है, ये भी एक मादी है, इसका ही 20,000 फाइनल। फाइनल 20,000। इसकी एज क्या बता रहे हैं? इसकी 4 माह तकरीबन, 4 महीने है। बाकी ठीक खूबसूरती आप देख सकते हैं। इसका 20 फाइनल है या कमी बेशी होगी? नहीं फाइनल है ये फाइनल है। हाँ, ठीक हो गया, 700 हो जाती ज्यादा। ठीक हो गया। अच्छा अभी इनको सबको इकट्ठा करें ना, सबको इकट्ठा करें। ये टोटल जो छोटे बच्चे हैं इल्ताफ भाई, ये टोटल कितने हैं छोटे? ये तकरीबन मेरे ख्याल 4 मादियां हैं। ठीक है, 4 मादियां, 10 बच्चे छोटे हैं, 10 बच्चे, इनमें 4 मादियां, बाकी नर हैं। अच्छा इनमें से लाट कोई आपसे ले पुट्ठे के हिसाब से, 5 कोई ले, 5 कोई ले या 10 कोई ले, तो रेट बताएं। 5 का क्या रेट होगा और 10 का क्या रेट होगा? अगर तकरीबन 14 टोटल है। ठीक है, 14 टोटल 10 नार है। ठीक है, अगर को इकट्ठा लवे तो फाइनली 16,500 के सामने लाट दे देंगे पूरी लाट। इनमें से अगर कोई 8 ले या 10 ले, वो ले तो थोड़ा बहुत फर्क पड़ जाता है। अच्छा, ये 2,000 तक फर्क 500 का पड़ जाता है। ठीक हो गया हाँ है, जी, उनमें फर्क हो जाएगा, लेकिन पुट्ठे के हिसाब से पूरी 16,500 16,500। कोई ऐसा जानवर माड़ा नहीं जी, तकरीबन 16,000 16,500 को मिल जावे। ठीक हो गया जी, ये चेक कर लें। पूरी लाट आपको कितने में? 16,500 16,500 के हिसाब से पूरी लाट दे रहे हैं। अगर आपने लेना है तो आप रब्ता करें। नंबर बताएं लास्ट में। 0312 40 52 010। चलो अभी अजान आ रही है, उसके बाद बाकी वीडियो बनाते हैं जी। इल्ताफ भाई ये टोटल अभी बड़े कितने हैं? ये 6 है, 6 हैं। इनमें मादियाँ कितनी है, नर कितने हैं? 2 तकरीबन मादियां, 4 नार रह गए। ठीक हो गया। अच्छा पुट्ठे के हिसाब से इनका रेट बताएं हमें। अच्छा पुट्टे के साथ 2 अच्छे आंदा 6 का 6 ही पुट्ठे के हिसाब से, जो मादियाँ हैं और नर सारे का रेट आपने 38,000 के हिसाब से हो जाए फाइनल। फाइनल 38,000 के हिसाब से पुट्ठे के हिसाब से। माशाल्लाह 2 मादियां हैं तो 4 नार है। 6 जानवर हैं, 6 जानवर, 2 मादियां हैं, 4 नर हैं। पुट्ठे के हिसाब से 38,000 में दे देंगे। कोई इसमें कोई गुंजाइश है या फाइनल है ये? बिल्कुल जी फाइनल रेट है जी, 38,000 के हिसाब से पुट्ठे के हिसाब से। कैसी क्वालिटी है इनमें नर भी वैसे ही और मादियां भी एक ही रेट में, एक का आपको रेट लेकर दिया है। अभी आपको पुट्ठे के हिसाब से भी रेट दिया है। ये थी आज की वीडियो बनाई है इल्ताफ भाई के जानवरों की। माशाल्लाह चीज़ें बहुत ही अच्छी हैं, क्वालिटी वाइज खूबसूरत है। 1 मिनट रुका रहने दे, खड़ा रहने दे, मुझे पिक्चरें लेनी है इनमें। ये जी चेक करें, थोड़ा सा इन खुला करें ना, चीज़ें ये चेक कर सकते हैं आप जी। माशाल्लाह खूबसूरत है। बाकी रेट आपको लेकर दे दिया है, आप इल्ताफ भाई से रब्ता कर सकते हैं। एक से बढ़कर एक जानवर है। इसी के साथ जी शाहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होते हैं। अल्लाह हाफिज़।